हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज देख सकते हैं अपना एक नया सेटअप लगाया गया है जो कि 8 इंची का बेस है और ऊपर 2 ठो जो कि अपना ट्विटर बॉक्स है, देख सकते हैं अभी आप लोग। और यहाँ अपना एम्पलीफायर है। अभी एम्पलीफायर हम लोग बंद करके रखे हैं और यहाँ पे मतलब चालू है अभी आप लोग को हम लोग खतरनाक एक साउंड चेक सुनाते हैं। बना रही हमारे ब्लॉग पे, हिंदी सॉन्ग रहेगा। Attention please. Frequency check warning. Loud frequencies may be encountered. Use ear protection to safeguard against potential discomfort or hearing issues. High frequency. नीचे वाला बेस अपना 8 इंची बेस है। यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। डीजे जीएस बाबू का रिमिक्स है। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूं आए कुछ कुछ होता है, क्या करूं आए कुछ कुछ ये कनेक्शन देख सकते हैं आप लोग। Sound check complete. दोनों Now close your eyes बेस का भी एक में किए हैं and feel the vocal. तुम पास आए यूं मुस्कुराए। अब सुनिए खतरनाक साउंड चेक। सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूं आए कुछ कुछ होता है। बेस आप लोग बेस फील करिए। मैग्नेट देखिए वहाँ पे। आप लोग को दूर से सुना देते हैं साउंड उसका बेस। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हर हर महादेव।